अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अली असगर। नाज़रीन, कुछ ऐसी वीडियोज़ होती हैं जिनके ऊपर बात करने को दिल करता है। एक ऐसा ही वाक़या, एक ऐसी ही कब्र, एक ऐसा ही मज़ार आपको दिखाने जा रहे हैं, जो कि पूरा पानी के अंदर डूब चुका है, लेकिन उसकी बिल्डिंग ताहाल सलामत है। इसको क्या कहेंगे, इसके ऊपर तो मैं बात नहीं करूँगा, लेकिन ये वीडियो में आपको दिखाऊँगा कि सैलाबी सूरत-ए-हाल किस हद तक शदीद है कि पानी कहाँ तक तजावज़ कर गया है। और इसमें इदारों की तरफ से हाई अलर्ट जारी की गई हैं कि आप जो है जो भी दरियाई इलाके के करीब-करीब लोग मौजूद हैं, वहाँ पे रहाइश पज़ीर हैं, वो अपने कीमती साज़ो-सामान के साथ अपनी कीमती जानों को लेकर यहाँ से नकल मकानी कर जाएँ, किसी जो है सेफ मकामात पर मुंतकिल हो जाएँ, जब तक ये सैलाबी सूरत-ए-हाल कंट्रोल नहीं हो जाती। ये मज़ीद बढ़ने जा रही है और ये जो आप देख रहे हैं, ये कुतुब शाह का मज़ार है, जो कि पानी के अंदर डूब चुका है। एक थोड़ा-सा नज़र आ रहा है, बाकी का जो है पानी ने अपनी लपेट में ले लिया हुआ है। उसके ऊपर एक नौजवान जो है वो पानी के अंदर तैरता हुआ उसके आगे ऊपर जो है झंडा लहराने के लिए जा रहा है। कमेंट सेक्शन में आप अपनी कीमती राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।